अगर आप लोग भी कॉल पे किसी से बात करते हैं तो आपका आवाज़ नहीं जा रहा है या उसका आवाज़ नहीं आ रहा, इस तरह कुछ आपको प्रॉब्लम देखने को मिलता है। कॉल पे बात करते हैं, किसी के पास कॉल करते हैं, चाहे ऑडियो कॉल बात करते हैं, चाहे वीडियो कॉल बात करते हैं, इस तरह कुछ प्रॉब्लम देखने को मिलता है। आपका आवाज़ नहीं जा रहा है या उसका आवाज़ आपके पास नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड इस वीडियो में आप लोग को हम बताने वाले हैं, इसको आप लोग कैसे को ठीक करना और आपको हम ठीक करके दिखाने वाले हैं। तो फ्रेंड चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है फ्रेंड, आप लोग वीडियो को एंड तक देखें और वीडियो को आप लोग फुल वॉच करें, तभी आप लोग ठीक कर पाएंगे। वीडियो को आप लोग स्किप करें फ्रेंड तो इसको आप लोग ठीक नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड जब भी आपको इस तरह प्रॉब्लम देखने को मिले तो सबसे पहले आपको फ़ोन सेटिंग के अंदर चले आना है। इसके बाद एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, आप लोग को यहाँ से आप लोग को नेटवर्क इंटरनेट इस पे क्लिक करना है। और जैसे आप लोग जितनी सारी आपको ट्रिक बताएं दोस्तों, आपका 100% वर्क करेगा। सिर्फ आपको वीडियो को आप लोग को इसकी बिल्कुल ना करना, आपको 2-3 ट्रिक बताएंगे, पहला नहीं, दूसरा नहीं, तीसरा नहीं, आपका एक ना एक आपका फ़ोन में वर्क करेगा। इसके लिए क्या करना, आप लोग को सिम कार्ड मॉनिटर इस पे आप लोग क्लिक करना। तो जैसे इस पे क्लिक करेंगे, आपको यहाँ मोबाइल नंबर दिख रहा है, मोबाइल नंबर सिक्योरिटी के लिए ब्लर कर इस पे क्लिक करना। और इसके बाद आप लोग को यहाँ से स्क्रॉल करना और यहाँ एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, आप लोग ऑटोमेटेड नेटवर्क इसको आप लोग को बंद करना और चालू करना। एक्सेस पॉइंट नेम पे जाना है और इसको यहाँ से आप लोग को इसको यहाँ से आप लोग को रीसेट करना है। रीसेट करने के बाद क्या करना है, आप लोग को यहाँ से इसको चालू करना, बंद करना और क्या करना है, यहाँ से आपको बैक आना है। और जहाँ भी आपको कॉल का लोगो देखने को मिले इस पे आप लॉन्ग प्रेस करके रखना है और ऐप इन्फो सेक्शन पे लेना है और यहाँ से फेस स्टॉप कर देना है। स्टोरेज सेक्शन पे जाना है, इसको भी यहाँ से क्लियर ही कैच कर देना। क्लियर कैच कर देंगे, आप लोग को बैक आना। जैसे आप लोग को बैक आ जाएंगे, फ़ोन को एक बार आप लोग को स्विच ऑफ करना और फ़ोन को आप लोग को स्विच ऑन करना। फ़ोन को फ्लाइट मोड में कर देना है और फ़ोन को एक बार आप लोग को फ़ोन को सिम को बाहर निकालना, एक बार फिर से फ़ोन को सिम को एक बार लगाना। तो जैसे जैसे आप लोग इतना करेंगे तो आपका 110% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ फ्रेंड, कि आपका आवाज़ आ रहा है कि आपका आवाज़ जा नहीं रहा, तो अगर आपका आवाज़ जा नहीं रहा तो आपका जो माइक में प्रॉब्लम है, आपका ये माइक ख़राब हो गया, फ़ोन आपका कहीं गिर वगैरह गया है, तो आप लोग को ये माइक में प्रॉब्लम है और आपका आवाज़ नहीं आ रहा, तो समझिए जिसके पास आप लोग कॉल किए हैं उसका फ़ोन का माइक में प्रॉब्लम है। तो यहाँ से आप लोग पूरी तरफ से आप लोग को डिक्लेयर कर दें कैसे क्या से इसका प्रॉब्लम ठीक होता है। तो फ्रेंड आई होप आपको हेल्पफुल लगा होगा। तो आप लोग मेरे को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि दोस्तों इस तरह का वीडियो अपलोड होते रहता है। और इससे रिलेटेड आपको कोई प्रॉब्लम देखने को मिले तो फ्रेंड आप लोग कमेंट करें, उससे हम 110% वीडियो बना देंगे। तो चलते हैं वीडियो को एड करते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है फ्रेंड, आप लोग मेरे को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि दोस्तों इस तरह का वीडियो अपलोड होते रहता है। इससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम देखने को मिले तो आप लोग कमेंट करें, उससे हम 110% वीडियो बना देंगे फ्रेंड।